एक गुलाबी रंग का छोटा और प्यारा हाथी जंगल में आया। उसका नाम था गोलू। गोलू का रंग बाकी हाथियों से बिल्कुल अलग था। उसका चेहरा हमेशा मुस्कुराता रहता था और उसकी आंखों में प्यार भरी चमक थी। जब गोलू जंगल में पहुंचा तो सभी जानवर उसे देख हैरान रह गए। बंदर पेड़ से लटकते हुए बोला, अरे वाह, ये तो गुलाबी हाथी है। कुत्ता भौंकते हुए बोला, क्या ये सचमुच हाथी है या किसी ने इसे रंग दिया है? सभी जानवर गोलू के आसपास इकट्ठा हो गए, लेकिन कुछ जानवर उसका मजाक भी उड़ाने लगे। हाथी तो हमेशा भूरे या काले होते हैं, ये तो बिल्कुल अलग है। बंदर हंसते हुए बोला। गोलू थोड़ा उदास हो गया, लेकिन उसने अपनी मुस्कान नहीं खोई। उसने सोचा, कोई बात नहीं, एक दिन जंगल में एक छोटा खरगोश का बच्चा अपना दोस्त मान लेंगे। अपनी माँ से बिछड़ गया। वह डर के मारे इधर उधर भाग रहा था। धीरे धीरे अंधेरा होने लगा और सभी जानवर अपने अपने घरों में छिप गए। गोलू को बंटी की रोने की आवाज़ सुनाई दी। वह बिना डरे उसकी मदद के लिए निकल पड़ा। जंगल की झाड़ियों में ढूंढते हुए गोलू को बंटी एक बड़े पेड़ के नीचे रोता हुआ मिला। गोलू ने प्यार से पूछा, अरे छोटे, तुम क्यों रो रहे हो? बंटी ने आंसू पोंछते हुए कहा, मैं अपनी माँ से बिछड़ गया हूँ। गोलू ने मुस्कुराते हुए कहा, चिंता मत करो, मैं तुम्हें तुम्हारी माँ के पास ले चलूंगा। गोलू ने बंटी को अपनी पीठ पर बिठाया और जंगल में उसकी माँ की तलाश शुरू की। थोड़ी देर बाद गोलू ने बंटी की माँ को ढूंढ निकाला। बंटी की माँ ने गोलू को धन्यवाद दिया और कहा, तुम सच में बहुत अच्छे हो, तुम्हारा दिल बहुत बड़ा है। उस दिन से कुछ जानवरों को समझ आ गया कि गोलू न सिर्फ अलग है, गोलू की बल्कि दोस्ती की कहानियां जंगल में फैल गईं। अब गोलू के साथ बंदर, खरगोश और कुत्ता खेलते और मजे करते। लेकिन एक दिन जंगल में एक बड़ी मुसीबत आ गई। एक भूखा शेर जंगल में आ धमका और छोटे जानवरों को डराने लगा। बंदर डरते हुए बोला, अब क्या होगा? ये शेर हमें खा जाएगा। खरगोश कांपते हुए बोला, हम इतने छोटे हैं, हम इसका सामना नहीं कर सकते। गोलू ने हिम्मत से कहा, डरो मत दोस्तों, मैं कुछ करता हूँ। गोलू अकेला ही शेर के पास गया और बोला, अरे शेर भाई, तुम जंगल में सबको क्यों डरा रहे हो? शेर दहाड़ते हुए बोला, मैं जंगल का राजा हूँ, मुझे जो चाहिए वो मैं करूँगा। गोलू ने अपनी सूंड में पास की नदी से पानी भरा और जोर से शेर पर छिड़क दिया। शेर चौंक गया और गुस्से में गुर्राने लगा, लेकिन तभी गोलू ने अपने बड़े पैरों से जोर से जमीन पर थपथपाया। धरती हिलने लगी और शेर डर के मारे पीछे हटने लगा। गोलू ने शेर से कहा, यह जंगल सबका है, अगर तुम सबके साथ दोस्ती करोगे तो तुम्हें भी प्यार मिलेगा, वरना तुम अकेले रह जाओगे। शेर को गोलू की बात समझ आ गई। उसने कहा, ठीक है, मैं अब किसी को नहीं डराऊंगा। गोलू की दोस्ती का जादू अब जंगल में सब जानवर गोलू को पसंद करने लगे। बंदर उसके साथ खेलता, खरगोश उसकी पीठ पर सवारी करता और कुत्ता उसके साथ दौड़ता। कुछ समय बाद गोलू का जन्मदिन आया। सभी जानवरों ने मिलकर उसके लिए एक बड़ी पार्टी रखी। जंगल के बीच में एक बड़ा सा केक रखा गया, जिसे फलों और फूलों से सजाया गया था। बंदर ने सभी को इकट्ठा कर कहा, दोस्तों, आज हमारे प्यारे गोलू का जन्मदिन है, जो न सिर्फ अलग है बल्कि सबसे अच्छा दोस्त भी है। सभी जानवरों ने मिलकर कहा, हैप्पी बर्थडे गोलू। गोलू की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। उसने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे लगा था कि मैं अलग हूँ, इसलिए कोई मुझे पसंद नहीं करेगा। लेकिन आज मैंने समझ लिया कि दोस्ती के लिए रंग रूप नहीं, बल्कि दिल की अच्छाई जरूरी होती है। सभी जानवरों ने ताली बजाई और कहा, तुम हमारे सबसे प्यारे दोस्त हो, गोलू। कहानी से सीख। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है। 1. दोस्ती में रंग या रूप से कोई फर्क नहीं पड़ता। 2. सच्चा दोस्त वही होता है जो मुश्किल समय में साथ खड़ा रहे। 3. अपनी अच्छाई और हिम्मत से किसी का भी दिल जीता जा सकता है। गोलू की दोस्ती का जादू पूरे जंगल में फैल गया और वह सबका सबसे प्यारा दोस्त बन गया। अब वह गुलाबी